से कत्ल करने का शौक नहीं मुझे, लेखक हूँ सलीके से कलम चलाना जानता हूँ। और परिचय में कुछ अपना खुद का ऐसा देना चाहता हूँ कि कोई लोग मुझे शायर तो कोई कायर कहते हैं, कोई लोग मुझे शायर तो कोई कायर कहते हैं। शायद मैं हूँ कायर, अपनी बातों को बोल के नहीं लिख के जो बताता हूँ। पर साहित्य के इत्तेफाक भी इतने शरारती होते हैं, साहित्य के इत्तेफाक भी इतने शरारती होते हैं, अपने जज्बात को जो कलम से बयां करे वही शायर होते हैं। और यहाँ पे सब लोगों ने बहुत बहुत शुक्रिया, यहाँ पे सब लोगों ने प्यार मोहब्बत की इतनी बातें की है, तो उस यज्ञ में मैं भी अपनी आहुति देना चाहता हूँ। ठीक है, तो कुछ शेर है मैं पेश करना चाहता हूँ, सुनिएगा और एंजॉय कीजिएगा। ये निराली अदाएं तुझे कातिल बनाती है, ये निराली अदाएं तुझे कातिल बनाती है, बलखाती नाव तुझे मेरा साहिल बताती है। ये निराली अदाएं तुझे कातिल बनाती है, बलखाती नाव मुझे तेरा साहिल बताती है। और जब मुकदमा चला मेरी मौत का तेरे इश्क में, जब मुकदमा चला मेरी मौत का तेरे इश्क में, तेरी ये मुस्कान उस जुर्म में खुद को शामिल बताती है। बहुत बहुत शुक्रिया। कि खामोशी को कहर बनते देखा है, खामोशी को कहर बनते देखा है, मैंने अमृत को जहर बनते देखा है। खामोशी को कहर बनते देखा है, मैंने अमृत को जहर बनते देखा है। कभी ख्वाहिश थी उसकी बरसात में भीगने की, कभी ख्वाहिश थी उसकी बरसात में भीगने की, तब से मैंने बूंदों को भी लहर बनते देखा है। अब जब प्यार मोहब्बत की बात होती है तो कभी कभार ऐसा होता है कि वहाँ पे कोई तीसरा भी आपके कंपटीशन में रहता है, तो उसके लिए कुछ लिखा है मैंने, एंजॉय कीजिएगा। सूखा दरिया हूँ अगली बरसात में भर जाऊँगा, सूखा दरिया हूँ अगली बरसात में भर जाऊँगा, दुनिया में एक दिन मैं अपना नाम कर जाऊँगा। सूखा दरिया हूँ अगली बरसात में भर जाऊँगा, दुनिया में एक दिन मैं अपना नाम कर जाऊँगा। उसकी और मेरी मोहब्बत में फ़र्क है जाने मन, उसकी और मेरी मोहब्बत में फ़र्क है जाने मन, वो तुम पे मरता है मैं तुम्हारे लिए मर जाऊंगा। शुक्रिया। अब जब प्यार होता है तो बेवफाई भी आती ही है, तो उसमें मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि ये कैसा जाल बिछाया तुमने, ये कैसा जाल बिछाया तुमने, पहले खुद फंसे बाद में मुझे भी फंसाया तुमने। ये कैसा जाल बिछाया तुमने, पहले खुद फंसे बाद में हमें भी फंसाया तुमने। अब ये रुमाल लाने का ढोंग मत करो, अब ये रुमाल लाने का ढोंग मत करो, आंसू देख नहीं सकती तो क्यों रुलाया तुमने। आंसू देख नहीं सकते तो क्यों रुलाया तुमने, और मैं तुम्हारी सिर्फ बेरंग तस्वीरें ही बना पाया हूँ, मैं तुम्हारी सिर्फ बेरंग तस्वीरें ही बना पाया हूँ, असली रंग तो अब दिखाया है तुमने। और जब रंग की बात आती है तो हिपोक्रेसी सिर्फ ऐसा है नहीं कि इंसान में ही रहती है, बहुत सी चीज़ों में रहती है। आप गौर फरमाइएगा कि समंदर के बीच वो लहरें कश्तियों को निगलती है, समंदर के बीच वो लहरें कश्तियों को निगलती है, साहिल पर वही लहरें हमारे पैर चूमने को मचलती है। समंदर के बीच वो लहरें कश्तियों को निगलती है, साहिल पर वही लहरें हमारे पैर चूमने को मचलती है। यहाँ इंसान को भी क्या दोष दे इंसान, फासला देख लहरों की भी नीयत बदलती है। और ये सब ज़िंदगी का पार्ट है, और ज़िंदगी में बहुत कुछ लिखा है। उसी यज्ञ में मेरी भी एक दूसरी आहुति कि कभी रज़ामंदी तो कभी ऐतराज़ है ज़िंदगी, कभी रज़ामंदी तो कभी ऐतराज़ है ज़िंदगी, सुख दुख के सरगम का साज है ज़िंदगी। कभी रज़ामंदी तो कभी ऐतराज़ है ज़िंदगी, सुख दुख के सरगम का साज है ज़िंदगी। कितना भी लिख डालो ज़िंदगी के बारे, असल में तो अनकहा अल्फाज है ज़िंदगी।
और आखिरी एक नज़्म पेश करता हूँ और फिर उसके बाद अपनी जगह लेता हूँ। इसका उन्वान है डरता हूँ। भीड़ में खुद को खोने से डरता हूँ, भीड़ में खुद को खोने से डरता हूँ, सरेआम बेहिसाब रोने से डरता हूँ। भीड़ में खुद को खोने से डरता हूँ, सरेआम बेहिसाब रोने से डरता हूँ। हकीकत का कोई डर नहीं मुझे, बस अधूरे ख्वाब सजोने से डरता हूँ, बस अधूरे ख्वाब सजोने से डरता हूँ। इतना खेला है ज़िंदगी ने जज्बात से मेरे, इतना खेला है ज़िंदगी ने जज्बात से मेरे, कि अब हर खिलौने से आँख मिलाने से डरता हूँ। और मौत को गले लगाते आया हूँ मुसलसल, मौत को गले लगाते आया हूँ मुसलसल, फिर भी जिंदा लाश बन जाने से डरता हूँ। मौत को गले लगाते आया हूँ मुसलसल, फिर भी जिंदा लाश बन जाने से डरता हूँ। और तैरना नहीं सीख पाया मैं ज़िंदगी में कभी, तैरना नहीं सीख पाया मैं ज़िंदगी में कभी, इसलिए इश्क के दरिए में डूब जाने से डरता हूँ। तैरना नहीं सीख पाया मैं ज़िंदगी में कभी, इसलिए इश्क के दरिए में डूब जाने से डरता हूँ। आखिरी शेर है कि हर शख्स हाथों में नमक लिए फिरता है, हर शख्स हाथों में नमक लिए फिरता है, इसलिए अपने ज़ख्म दिखाने से डरता हूँ। मौत को गले लगाते आया हूँ मुसलसल, इसलिए ज़िंदा लाश बन जाने से डरता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।